जय श्री राम। स्वागत है आप सबको मेरे इस प्यारे इस वीडियो में। और आ गए हम हरी सब्जी लेने हमारे किचन गार्डन में। तो ये देख सकते हैं हमारी सरसों कटने लगी है क्योंकि ये पक के तैयार है। बहुत सारी फलियां आई हैं इस पे। और ये हमारा लहसुन है। और चलते हैं किचन गार्डन की तरफ। तो देखिए मेरा किचन गार्डन फूलों से बहुत ही सुंदर हो रहा है। और ये देख सकते हैं आप, माँ सफाई कर रही है किचन गार्डन की, कचरा काट रही है। तो अब हम लेंगे हरी सब्जी। Slow it down. Throw off the rules like our shoes.